व्हाट इज़ अप गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो भाई आज मैं थोड़ा खुश हूँ क्योंकि मैंने रिसेंटली कुछ चेंजेस करवाए बाइक में, जिससे कि मेरा एक इशू फिक्स हो चुका है बाइक में। एक मेजर इशू जिसने काफ़ी टाइम से मुझे परेशान किया, और वो क्या है, कैसे हुआ, मैं बताता हूँ। एक्चुअली एक नहीं बल्कि दो इशू फिक्स हुए हैं और तीसरा मैं अभी करवाने ही जा रहा हूँ। तो हुआ ये कि आपको पता है कि मेरे लेग गार्ड से एक नॉइज़ आती थी, जिसके चक्कर में मैंने अभी रिसेंटली पूरा लेग गार्ड चेंज करवाया। तो वो अपडेट भी आपको देनी बाकी थी कि लेग गार्ड चेंज कराने से क्या इशू फिक्स हुआ या नहीं। तो इशू फिक्स नहीं हुआ था, इवन मैंने पूरा लेग गार्ड ही चेंज करवा दिया था, बट इशू फिक्स नहीं हुआ। तो फिर मैं दोबारा गया इसको दिखवाने, लेकिन मैं इस बार पास में लोकल शॉप में गया था और बहुत कम एक्सपेक्टेशंस लेके, क्योंकि जनरली हम जाते हैं बड़ी शॉप्स में और सोचते हैं कि वहाँ पे जाके ही काम होगा। बट मैं इस बार मैंने थोड़ा सा ऐसा कुछ चेंज के लिए मैं गया लोकल शॉप में, और भाई ट्रस्ट में मेरा पूरा पर्सपेक्टिव चेंज हो चुका है कि शॉप डिफाइन नहीं करती है, एक्सपीरियंस मैटर करता है। और जहाँ मैं गया था बहुत छोटी शॉप है, बट भाई उन्होंने वो इशू फिक्स कर दिया भाई। कि एक बार बहुत पहले जब मैंने ये इशू दिखाया था कहीं पास में, तो उन्होंने एक बार मुझे लेग गार्ड रिमूव करके चलाने को बोला था और आवाज़ नहीं आ रही थी। बट होता ही है कि जब मैं अभी उनकी शॉप में गया, मैंने उन्हें बोला कि लेग गार्ड से इशू आ रहा है और अभी मैंने चेंज करवाया है। मोर ओवर आपने जो लास्ट लेग गार्ड जो मेरा था, जहाँ पे उसके बोल्ट्स लगते हैं, वहाँ पे कितना ज़्यादा डैमेज हुआ था आप लोगों ने देखा ही होगा। मैं काफ़ी श्योर था कि वो लेग गार्ड की वजह से ही साउंड आ रहा है, बट वो मानते नहीं। वो कहते हैं कि मैं खुद से ही डिसाइड करूँगा। और उन्होंने खुद से जब चेक किया तो पता चलता है कि भाई इंजन के आई थिंक 3 या 4 स्क्रूज जो रहते हैं वो इंजन को होल्ड करते हैं। तो उसमें से आई थिंक 2 या 3 स्क्रूज लूज़ थे भाई, मतलब स्क्रूज बहुत बुरी तरीके से लूज़ थे। और इसी रीज़न से जब मैं इसको डबल स्टैंड में भी लगाता था तब भी एक आवाज़ आती थी, सेम आवाज़ जो कि ख़राब रास्तों में आती थी, वही सेम आवाज़ इसको डबल स्टैंड में लगाने में आती थी। तो भाई मैं बहुत सरप्राइज़ था कि यार इंजन के जो बोल्ट्स है वही लूज़ है, और वो बेसिकली सम गार्ड को भी कनेक्ट करते हैं और एक बोल्ट आपका लेग गार्ड से भी कनेक्टेड रहता है। तो भाई जैसे ही उन्होंने वो बोल्ट्स टाइट करे सारे, और उसके बाद आवाज़ एकदम चले गई है। मैं अभी चला रहा हूँ, मैं आपको ये मतलब रिव्यू ऐसे नहीं दे रहा हूँ कि अभी ठीक कराया अभी दे रहा हूँ। मैं इसको 2-3 दिन से, मोरोवर 1 हफ्ते से चला रहा हूँ, और ख़राब रास्तों मैंने पूरा टेस्ट किया, डबल स्टैंड में लगा के किया, और आवाज़ चले गई है। तो मुझे ऐसा लगता है, जो कि मैं अभी तक समझा और जो मैं आपको भी चाहता हूँ बताना, क्योंकि काफ़ी लोगों को इशू आता है, तो ये मुझे ऐसा लगता है मिक्स है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि लेग गार्ड से ही आ रहा है या सिर्फ इंजन के स्क्रूज से, क्योंकि वो लेग गार्ड का भी एक स्क्रू, एक जॉइंट जो रहता है वो आपका कनेक्टेड रहता है इंजन से। तो ये जो इशू है ये मेनली इंजन से रिलेटेड है, इंजन के आसपास जो स्क्रूज़ हैं। क्योंकि मेरा लेग गार्ड भी चेंज हुआ था और उसमें आपने देखा कि डैमेज कितना था। जब लेग गार्ड मैंने चेंज किया तो उसमें डैमेज बहुत ज़्यादा था। तो मैं ये बोलूँगा कि लेग गार्ड भी एक रोल प्ले कर सकता है यहाँ पे, बट डेफिनेटली गेट योर स्क्रूज चेकड आउट, स्पेशली जो कि इंजन को कनेक्ट करते हैं। क्योंकि मेरा इशू फिक्स हो चुका है एंड आई एम वेरी हैप्पी राइट नाउ कि फाइनली वो इशू फिक्स हो चुका है। और एक बार आप वीडियो देख लेना, मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे काम हुआ है। और दूसरा, उससे पहले, वीडियो देखने से पहले मैंने टैपेड नॉइज़ भी एडजस्ट करवाई है, एंड टैपेड नॉइज़ में भी गाइस बहुत ज़्यादा डिफरेंस आया है। तो मैं एक चीज़ बता दूं आपको कि टैपेड नॉइज़ कम्प्लीटली फिक्स कभी नहीं होगी, क्योंकि नई बाइक में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा कम रहती है आवाज़, और उसके बाद हीट से बाइक चलने में एक्सपेंड होता है, और वो एक बार सर्विसिंग होती है, मतलब बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं। तो आपकी आवाज़ कम्प्लीटली नहीं जाएगी, बट बहुत ज़्यादा कम हुई है। और जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं, सुन सकते हो आप भाई, बहुत ज़्यादा कम हुई है, क्योंकि ये नॉर्मली बाइक चलाने में ही सुनाई देती थी। अभी मैं जा रहा हूँ इसका एग्जॉस्ट का गैस्केट चेंज करवाने, जो आगे लगता है। तो क्योंकि कई बार मैंने ना लेग गार्ड खुलवाया सिर्फ इसी इशू की वजह से और भी रीज़न की वजह से, तो वो क्या रहता है कि एग्जॉस्ट को भी खोलना पड़ता है आगे से, जहाँ पे वो इंजन से कनेक्ट रहता है एग्जॉस्ट का पाइप। तो उस वजह से ना गैस्केट थोड़ी ख़राब हो जाती है, विच इज़ नॉर्मल। 1-2 जगह मैंने पता भी करा, तो उन्होंने कंफर्म किया कि हाँ, इसका गैस्केट चेंज करवा देना चाहिए मुझे। देखा, अभी बिल्कुल आवाज़ नहीं आई ये, वरना बहुत ज़्यादा आवाज़ आती थी। जब तक मैं वहाँ पे पहुँचता हूँ तब तक आप वीडियो देख लो एक बार, टैपेड नॉइज़ और लेग गार्ड जो मैंने एडजस्ट करवाया। और टैपेड नॉइज़ का स्पेशली मैंने थोड़ा डिटेल में वीडियो बनाई है, आप लोग को हेल्पफुल हो सकती है ये वीडियो। तो आप तब तक वो चेक करो और मैं पहुँचता हूँ शोरूम।
है ना। जो टैपेट बोलते हैं यही है टैपेट। हाँ यही है। तो अभी आप इसे एडजस्ट करोगे। ऐसा है ना। कम तो हुआ है, काफ़ी कम हो गया। कम तो हुआ, सर कम हो गया। बहुत कम हो गया। हाँ हल्का सा रंग। हल्की है अभी के लिए ना, इतनी रहेगी। उतना तो थोड़ा तो आना ही। फुल टाइट कर दिया तो स्टार्ट नहीं होता यार। अच्छा, दिक्कत होता है। तो आवाज़ सुना है। कम तो हुई है, काफ़ी कम। भैया इसका गैसकेट चेंज करवाना था। भाई ये देख रहे हो, एक्सीडेंट हुआ है आई थिंक इस बाइक का। थैंक यू भाई। छोटा सा काम कराने में मतलब 35 रुपीज़ का एक पार्ट लेने में मुझे आधा घंटा लग गया। सो गाइस मैंने गैसकेट रिंग ले ली है, तो इसकी फिटिंग मैं बाहर ही करवा लूँगा। एंड एक्चुअली मुझे डाउट है कि यही रिंग के वजह से इशू आ रहा होगा या कोई दूसरा इशू, बट ठीक है 35 रुपीज़ की रिंग थी तो मैटर नहीं करता है, देख लेंगे। तो ये इशू तो मैं बाद में देख लूँगा, और कुछ ऐसा मेजर इशू भी नहीं है, बस थोड़ा सा एक एयर लीक के जो साउंड आती है वो कभी कभी आती है, और वो नोटिसेबल भी नहीं है, हर किसी को नोटिस भी नहीं हो पाएगी। और एंड आई होप कि आपने वो वीडियो देख ली होगी, और आपके लिए वो हेल्पफुल भी रहेगी। स्पेशली बहुत लोग पूछते हैं कि टैपेड नॉइज़ को कैसे एडजस्ट कराया जाए। तो देखो टैपेड नॉइज़ कम्प्लीटली एडजस्ट नहीं होती, मैं पहले ही बता दूं आपको। रॉयल एनफील्ड के इंजन का नेचर ही है, बहुत रिफाइंड इंजन नहीं रहता है, तो आपको यूज़ टू होना पड़ेगा। बट हाँ बहुत लूज़ हो जाती है, क्योंकि आपने देखा होगा वीडियो में मेरी वाली जो टैपेड्स थे वो बहुत लूज़ हो गए थे, तो उनको हल्का सा टाइट करके अभी काफ़ी बेटर है। हाई आरपीएम में वो साउंड नहीं आती है, वरना क्या रहता था कि जैसे जैसे इंजन गर्म होता था तो साउंड बढ़ जाती थी। अभी बिल्कुल परफेक्ट है, तो आई थिंक कराया जा सकता है। देखो कम्प्लीटली सॉल्व नहीं होता है ये इशू, बट ये रिड्यूस हो सकता है। लेग गार्ड से रिलेटेड एक बार आप अपने इंजन के स्क्रूज चेक करा सकते हो, स्पेशली जो सम गार्ड से कनेक्टेड रहता है और लेग गार्ड से, एंड आई थिंक इट शुड बी फाइन। अभी ये बाइक मेरे को बिल्कुल नई वाली फील दे रही है, ऐसा लग रहा है भाई एकदम नई बाइक है अपनी, क्योंकि इंजन साउंड प्रॉपर हो चुका है और गड्ढों में कोई साउंड नहीं है। तो भाई मेरे को तो भाई पर्सनली बड़ा मज़ा आ रहा है चलाने में बाइक को अब। और नेक्स्ट साइड में देखते हैं। एक्चुअली मैं सोच रहा हूँ कल जाऊँगा, एक वीडियो बनाता हूँ जिसमें सिर्फ इंजन की साउंड रहेगी, मैं कुछ व्लॉग नहीं करूँगा, सिर्फ इंजन की साउंड माइक लगा के और एक बढ़िया सी लोकेशन पे। तो देखते हैं, कल ट्राई करूँगा मैं वो। अभी ऐसा डिसाइडेड नहीं है, बट देखते हैं अगर कल प्लान बना, क्योंकि कल कहीं तो जाऊँगा मैं ऐसा वीडियो शूट करने बाइक में, तो मज़ा आएगा। एंड अभी के लिए बस इतना ही। मैं मिलूँगा आपको ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, सी या।